चेतावनी, चेतावनी, चेतावनी। 2 दिन पहले हमारे पड़ोसी देश चीन में एक नई बीमारी का पता चला। इस बीमारी को कोविड-19 के नाम से जाना जाता है और यह घातक है। कोविड-19 के 2 मामले सामने आए हैं, एक उत्तर प्रदेश में और दूसरा सिक्किम में। महामारी को रोकने के लिए पूरे भारत में पूर्ण संगरोध सक्रिय कर दिया गया है। कृपया घर पर ही रहें और अगली सूचना तक बाहर न निकलें। सरकार जल्द देगी नए संकेत। भारत में हर सड़क पर अधिकारी मिलेंगे। अगर कोई अपने घर के बाहर पाया गया तो उन्हें जुर्माना मिलेगा। आपातकालीन प्रसारण का अंत।